तो दोस्तों आज फिर मैं आ चुका हूँ एक बहुत खतरनाक जंगल के अंदर। दोस्तों यहाँ पर बहुत तेज बारिश हो रही है दोस्तों, और मैं यहाँ पर खिलौनों की तलाश में आया हूँ फिर से। अरे दोस्तों देखो यहाँ पर तो इतने बड़े बड़े 3 बॉक्सेस पड़े हुए हैं यार। अरे दोस्तों क्या पता इसमें क्या है यार। अरे दोस्तों हमें तो इसको खोल के देखना होगा। मुझे तो लगता है जरूर ये खिलौनों से भरे हुए बॉक्स हैं दोस्तों। देखो कितने बड़े बड़े बॉक्स हैं यार। लगता है ये तो किसी का पार्सल है दोस्तों, गिफ्ट है किसी का। दोस्तों चलो चलो फटाफट से इसको खोल कर देखते हैं यार, कहीं इसके अंदर बहुत सुंदर सुंदर खिलौने तो नहीं है। चलो चलो भैया खोलते हैं खोलते हैं खोलते हैं खोलते हैं यार। अरे दोस्तों अरे दोस्तों खोलते हैं यार। अरे दोस्तों देखो ये तो खिलौनों से भरा हुआ है पूरा का पूरा यार। और इसमें तो इतने सारे खिलौने हैं दोस्तों, इतना बड़ा कार्टून खिलौनों से भरा हुआ। अरे वाह हमारी तो लॉटरी लग गई, लॉटरी लग गई दोस्तों देखो। अरे वाह जेसीबी गाड़ी यार। अरे बच्चों वीडियो लाइक करो ना यार, जेसीबी गाड़ी दिखा रहा हूँ तुमको इतना सुंदर सुंदर। अरे वाह जेसीबी गाड़ी। अरे दोस्तों चलो चलो देखो पोर्शे कार। अरे दोस्तों इसमें तो ट्रैक्टर गाड़ी भी है यार। अरे ट्रैक्टर गाड़ी, अरे बाहर निकलो, अरे बाहर। दोस्तों ये ट्रैक्टर गाड़ी तो रेड कलर का यार, दिखने में देखो कितना सुंदर ट्रैक्टर गाड़ी। दोस्तों देखो अगर किसी बच्चे को चाहिए तो वो वीडियो को लाइक कर दे यार, मैं उसके घर पे देना आ जाऊंगा। अरे दोस्तों अभी तो 2 पार्सल हो रहे हैं हमारे पास, 2 कार्टून के अंदर। अभी और देखना दोस्तों हमें क्या चीज है। देखो ये तो इतना बड़ा कार्टून, ये तो ट्रैक्टरों से भरा हुआ दोस्तों। और इसमें तो इतने खिलौने दोस्तों, मैं आपको क्या बताऊं। देखो कितनी सुंदर नई की नई पुलिस कार यार। दोस्तों वीडियो लाइक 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 करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अरे वाह दोस्तों देखो एक और ट्रैक्टर गाड़ी। अरे वाह दोस्तों अभी तो इसमें और भी चीज है। चलो भैया हमें तो इसको निकाल कर देखना होगा, क्या पता और क्या क्या चीज है इसके अंदर। चलो चलो इसको तो पैक कर देते हैं दोस्तों। अभी दूसरे बॉक्स को खोल के देखते हैं दोस्तों। और बारिश इतनी खतरनाक आ रही है दोस्तों कि मैं आपको क्या ही बताऊं। अरे वाह दोस्तों वीडियो लाइक कर दो दोस्तों, मेरे 10,000 सब्सक्राइबर करा दो। अरे वाह ये देखो दोस्तों, ये भी पूरा खिलौनों से भरा हुआ है दोस्तों। अरे वाह इसके अंदर तो देखो इतना सुंदर यार, ये है ट्रैक्टर ट्रक, अरे ट्रक गाड़ी। अरे वाह दोस्तों ये तो ग्रीन कलर का नया ट्रैक्टर गाड़ी है यार। अरे वाह इसमें तो देखो एक और जॉन डियर 4x4 वाला ट्रैक्टर येलो कलर का। चलो इसको साइड करते हैं, अभी देखते हैं। वाह वेरी ब्यूटीफुल पिंकी पिंकी हेलीकॉप्टर। अरे वाह, अरे वाह देखो ऑटो गाड़ी। अरे वाह मिनी ऑटो गाड़ी, अरे वाह मिनी ऑटो गाड़ी। और अरे बुर्र, अरे बच्चा बच्चा जल्दी से इसको देखो। अरे ये तो आगे से टूट रहा है यार, इसको तो डिक्की के अंदर पैक कर देते हैं, हमारा बाद में टूट जाएगा। अरे वाह दोस्तों पिंकी पिंकी हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर। अरे वाह दोस्तों इस वाले को खोल के देखते हैं। अरे वाह इसके अंदर तो टूटा फूटा खिलौना भरा हुआ है यार। अरे दोस्तों देखो इतना सुंदर मिनी ग्रीन कलर का इसके अंदर तो ट्रैक्टर गाड़ी, इसको तो मैं अपने साथ लेकर जाऊंगा दोस्तों। मेरी तो लॉटरी लग गई यार। चलो दोस्तों मैं चलता हूँ यार, बारिश बहुत तेज आ रही है तो फिर मैं बाद के अंदर आऊंगा यार। अभी तो इन सभी बॉक्स को उठाकर भी लेके जाना है दोस्तों। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना यार, लाइक, वीडियो को शेयर कर दो भैया। बाय बाय टाटा सी यू।